ये 5 kg बोनलेस चिकन है हमारे पास, चिकन कबाब के लिए। इसको ऐसे पीसेस में कट करना। ये ब्रेस्ट पीसेस हैं सारे हमारे पास बोनलेस। 5 kg चिकन के हमने क्यूब्स कर लिए, इस तरह पीसेस कट कर लिए बोनलेस के। ये इस तरह इनकी डंडियाँ तोड़ लेनी। 1 पाव मिर्च की इसमें डाल दें, 1 पाव जिंजर, अदरक, इसको ऐसे क्यूब्स में कट कर लें। तो हमारे पास लहसुन है, उसको छील लेना है ऐसे। इसको इसमें डाल दें। ये आपने ऐसे 4 पीस कर लेने हैं। ये 2.5 किलो प्याज है हमारे पास, इसके ऐसे 4 पीसेस कर लेने, एक के। जितना आपने चिकन लेना उसका हाफ प्याज लेना आपने। ये इसके 4 पीसेस ऐसे कर लें। ये कुटी हुई ये रेड चिली है, चिली फ्लेक्स। सूखा धनिया, गरम मसाला, ज़ीरा, साल्ट, तो मिक्स कर लें। कीमा बनाना है। इसमें घी डालना है, बनास्पति घी जो है ना 1.5 पाव डालना है 5 kg चिकन में, ऑयल नहीं डालना। अगर आपके पास फैट है कोई बीफ की या गोट की तो वो भी डाल सकते हैं, मटन वगैरह की। अदरवाइज़ आपने 1.5 पाव घी डालना है 5 kg चिकन में। 7 to 8 मिनट्स इसको इसी तरह मसलना है अपने हैंड से ताकि वो मिक्स हो जाए सारा। ये चिकन सीख कबाब का रेडी हो चुका है मसाला। इसको 1 घंटे के लिए रखना है फ्रीज़र में। इसको इसमें यह मसाला हमारा रेडी हो गया। 4 घंटे बाद हमने निकाल लिया। अब इसको इस तरह लगाना है। ये देखिए ये चौरस वाली सीखें लेनी है। इसमें हम लोगों ने कोई भी वो नहीं डाला है, आटा वगैरह या वो जो चने का पाउडर है। इसको बस इस तरह फिंगर्स के साथ करना है।
ऐसे इनको रख लेना है आपने। लगे हुए हैं। ਨਾਲ ਆਰਡਰ ਫੜ ਅੱਜ 5 जी 4 टिक्के 2 बार और लाओ 2 ऑर्डर हो गए दो गिलास 4 छोड़ है जी लगने लाओ तो मेहरबानी है साहब कुछ हमारे कबाब रेडी हो चुके हैं। सो लेट्स टेस्ट कैसे बने हैं। दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बरदस्त, डबल थम्स अप। हर चीज़ की जो इसमें यूज़ की गई है ना, उसके आपको टेस्ट मिल रहा है। ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, नॉर्मल है, और दूसरा ड्राई नहीं है। बारबेक्यू के लिए एक जो स्पेशल चीज़ होती है तो वो कुछ जूसी होने चाहिए थोड़े, बिल्कुल वो जूसी वाले हैं। You should try at home. So guys, I'm going to wrap up my video, but before wrap up I want to say something. Don't forget to subscribe my channel, like my video, comment down below. Have a good day. Bye.